हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारी इस चैनल में। गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको फुल डिटेल्स दिखाने वाला हूँ कि MIUI 11 में क्या कुछ नया देखने को मिलने वाला है। तो गाइस यहाँ पर 16 अक्टूबर को MIUI 11 का ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया था Redmi Note 8 Pro के साथ साथ। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ कि कौन कौन से टेक्सचर हमको चेंज देखने को मिलने वाले हैं, कौन कौन से न्यू साउंड इफेक्ट आए हैं, सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ साथ वो भी बताने वाला हूँ कि आपका जो डिवाइस है उसमें MIUI 11 कब तक आ जाएगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम गवाते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारा जो अपडेट है वो आपको मैंने कल एक वीडियो बनाया था, वहां पर आपने बता दिया था। तो गाइस वो नई वीडियो देखा है तो लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन में, तो वहां जाके उस वीडियो को देख लीजिए। तो आपका डाउट है वो सोल्व हो जाएगा कि आपका जो डिवाइस है उसमें अपडेट कब आएगा। तो गाइज यहाँ पर Xiaomi की ऑफिशियल साइट पर हमको लिस्ट आउट कर दिया है कि क्या क्या न्यू फीचर्स हमको देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं हमको क्या कुछ नया देखने को मिलने वाला है। तो गाइज सबसे पहले बात कर लेते हैं कि MIUI 11 है उसमें न्यू स्टाइलिश डिजाइन देखने को मिलने वाली है। जैसे कि गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन में कि यहाँ पर कुछ इस तरह का आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ जो न्यू आइकन पैक है वो देखने को मिल जाने वाले हैं। तो गाइस ये सारी बातें तो आपको मालूम है, तो और क्या कुछ नया देखने को मिलने वाला है वो भी मैं आपको यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। जैसे कि गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो किस तरह से हमको लुक में देखने को मिलेगी। तो गाइस यहाँ पर आप देख लीजिए काफी सारे न्यू पेटेंट हमको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जैसे कि गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप कोई अपना कस्टम टेक्स्ट भी रखना चाहते हैं, जैसे कि कुछ इस तरह कीप क्लाम एंड कैरी ऑन, अगर आप अपनी मर्जी से कोई भी रखना चाहते हैं तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में कुछ इस तरह का टेक्स्ट भी आप रख सकते हैं। तो इसके लिए गाइज आपको यहाँ पर जो अपनी लॉक स्क्रीन है वहां पर देखने को मिल जाएगा, जैसे कि गाइज यहाँ पर सिग्नेचर लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपकी जो नोट है उसमें आपको क्या टाइप करना है। तो इसके अलावा गाइज यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम की तरह कौन सा ग्रेडियंट कलर रखना है वो भी देखने को मिल जाएगा, साथ ही साथ कितनी साइज रखनी है, कौन सा फॉन्ट रखना है, अलाइनमेंट कैसा रखना है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। गाइस यहाँ पर बात आती है कि आपका जो डिवाइस है वो कुछ इस तरह से स्टार्ट होने वाला है। जैसे कि गाइस आप अपना जो डिवाइस है वो अनलॉक करेंगे तो कुछ इस तरह का स्टाइलिश एनिमेशन आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी बढ़िया फीलिंग आपको देने वाला है। जैसे कि गाइस यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो साउंड ऑफ नेचर है उसको यहाँ पर स्मूथ और फ्रेश डाला गया है। जैसे कि गाइस यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन से साउंड इफेक्ट हमको देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी 1 2 3 4 5 6 7 8 साउंड इफेक्ट, जो कि आपको यहाँ पर अपने क्लॉक में देखने को मिलने वाले हैं। जैसे कि पहला हो गया सन, तो मैं आपको यहाँ पर साउंड सुनाता हूँ। तो गाइस इसके बाद हमको मिल जाता है मून का। तो गाइस आप देख सकते हैं कुछ सिमिलर टाइप का आवाज हमको देखने को मिलता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर हो गया फायर, इसके बाद हो गया वाटर। तो गाइस कुछ इस तरह का हमको यहाँ पर इफेक्ट देखने को मिलने वाले हैं, जिससे कि गाइस हमको लास्ट टाइम MIUI 10 के अपडेट में भी देखने को मिले थे। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन में कुछ चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। जैसे कि गाइस यहाँ पर मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉरेस्ट और यहाँ पर नाइट का दोनों का ऑप्शन दिया गया है। तो गाइस यहाँ पर आप चेक कर लीजिए, कुछ इस तरह का आवाज आपको देखने को मिलने वाला है। और इसके अलावा गाइस यहाँ पर ये भी सुन लीजिए आप। तो गाइस और बात करते हैं यहाँ पर हमको क्या कुछ नया देखने को मिलने वाला है। तो गाइस यहाँ पर जो Xiaomi ने अपनी कुछ ऑफिशियली जो एप्लीकेशन है उसको डेवलप किया है और कुछ नई एप्लीकेशन को यहाँ पर डेवलप कर दिया है। जैसे कि गाइस यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये कुछ हमका डेवलपर का है, ये फाइल मैनेजर है, ये नोट हो गया, ये प्रिंटर का शायद मुझे लगता है। इसके अलावा ये कैलकुलेटर है, ये मी कम्युनिटी है और हमारा मी फीट ऐप हमको देखने को मिल जाता है। ऐसे एक और बढ़िया अपडेट यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि वो है मी शेयर का। ऐसे मी शेयर का फायदा ये है कि आप अपनी जो होम स्क्रीन है उससे डायरेक्टली आप किसी भी एप्लीकेशन को शेयर कर सकते हैं अपने किसी भी डिवाइस में। यहाँ पर बात आता है कि जो नोट का मेनू है उसमें आपको टास्क का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसकी वजह से क्या गाइस आप रिमाइंडर सेट कर सकते हो। यानी कि आपको टाइम चाहिए कि हमको इतने बजे हमको एक रिमाइंडर मिल जाए, तो आपकी गाइस जो मेन स्क्रीन लॉक स्क्रीन है उस पर कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ गाइस यहाँ पर हमको जो विजेट है उसमें मी कैलकुलेटर को ऐड किया गया है, यानी कि आप होम स्क्रीन से ही आप अपना जो मी कैलकुलेटर है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आपको कैलकुलेटर की एप्लीकेशन है उसको ओपन नहीं करना है। गाइस यहाँ पर आपने वीडियो देख ही लिया है तो प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब किए बने मत जाना, और चैनल को वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना।
पर आप सिक्योरिटी का जो ऑप्शन है वो इंक्रीज कर दिया है। जैसे कि गाइस आपको इमरजेंसी SOS का जो काफ़ी डिवाइस में अपडेट नहीं मिला था, तो अब आपको देखने को मिल जाएगा। इस SOS का जो मीनिंग वो है कि आपका अगर इमरजेंसी में है तो आपका जो पावर ऑफ बटन है उसको 5 बार टैप करना है, तो आपका जो कॉन्टेक्ट सेव किया हुआ है उसको आप उससे मैसेज चला जाएगा कि हम इमरजेंसी में हैं। साथ साथ आपका जो लोकेशन है वो भी बाय डिफॉल्ट सेंड हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर जो गेमिंग रिलेटेड न्यूज़ है कि जो टर्न ऑन पावर या अनलिमिटेड गेम सोल, यानी कि गाइस जो आपका यहाँ पर गेमिंग का जो एक्सपीरियंस है वो अब इंक्रीज होने वाला है। तो गाइस यहाँ पर एक न्यू चीज़ आई है क्विक रिप्लाई की। तो गाइस क्विक रिप्लाई की मदद से आप क्या कर सकते हैं कि अगर आप यूट्यूब का वीडियो देख रहे हो, साथ ही साथ व्हाट्सएप पे चैट भी करना चाहते हैं, तो वो सारा आप यहाँ से इजीली कर सकते हो। तो फाइनली गाइस यहाँ पर सारी डिवाइस की लिस्ट मेंशन की गई है कि इन सभी डिवाइसों में हमको MIUI 11 का अपडेट है वो इस तारीख को देखने को मिलने वाला है। तो गाइस कौन सा डिवाइस में मिलने वाला है वो चेक करने के लिए आप हमारा वीडियो देख लीजिए, जो उसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सो गाइस मुझे उम्मीद है आप सबको मालूम चल गया कि MIUI 11 में क्या कुछ नया हमको देखने को मिलने वाला है। तो गाइस मुझे उम्मीद है आप सभी को हमारा जो वीडियो है पसंद आया होगा। प्लीज वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।